Welcome to my channel. Hello children, how are you? I hope that you will be very well and happy. Today we will read and learn about phonic sounds. Let us start. Phonic sounds of alphabets. A बच्चों इसको जब हम प्रोनाउंस करते हैं साउंड के रूप में तो हम कैसे करते हैं, जैसे ए को ए, वैसे तो आ करते हैं बट उसको ए बोलते हैं ए, तो एप्पल कैसे पढ़ेंगे एप्पल। बी बो, बॉल। सी क कैट। बच्चों क और खा का मिक्स रूप होता है, ये हमेशा याद करिएगा और ये बार बार प्रोनाउंस करके ही समझ में आएगा। क मतलब का और खा का मिक्स कैट। डी ड डॉग। ई एक् ए। एफ फ सिर्फ थोड़ा सा हवा के साथ फ फैन। जी ग गन। एच ह हैट। आई ई इंक। जे ज जग। के क, अब देखिए यहाँ पे क आएगा, के फॉर क। सी से कुछ लोग का कर देते हैं बट वो नहीं होता है, वो का और का का मिक्स रूप होता है। यहाँ पे के साथ में का आएगा, काइट। एल ल, तो ला लिखा जरूर है बट उसको प्रोनाउंस कैसे करना है, ल। लॉइन। एम मैप। एन नेस्ट। ओ ऑरेंज। पी का जो फोनिक साउंड होता है थोड़ा सा हवा के साथ होता है, पैरट। क्यू को कैसे करते हैं प्रोनाउंस फोनिक साउंड में, क्वीन। आर को र रैट। एस को सन। टी ट टाइगर। यू का आ साउंड होता है बच्चों, अम्ब्रेला। वी व वैन। डब्लू वो। अब यहाँ भी वा था यहाँ भी वा था, यहाँ दोनों में डिफरेंस क्या होगा, ये सिर्फ वो और ये होगा वो, थोड़ा सा साउंड के साथ में। वॉच। एक्स इसका फोनिक साउंड होगा एक्सरे। वाई याक। जेड ज़ीब्रा, इसको जा नहीं, थोड़ा सा हवा के साथ ज़ेब्रा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, थोड़ी भी हेल्प हुई हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब। थैंक यू फॉर वॉचिंग।